तो भाई पैंथर और डोरा जो ना वो सन बात ले रहे हैं, धूप इंजॉय कर रहे हैं। तो मैंने आप लोगों से बहुत ज़्यादा ज़रूरी बात करनी है। तो अभी ज़रा नीचे जाते हैं तो फिर मैं आप लोगों से सीरियस वाली बात करने लगी हूँ। तो तसल्ली से आज की वीडियो वॉच करनी है। हाँ जी, डोरा जानी सो जा, सोने का टाइम हो गया। तो मम्मा किधर है? देखे मम्मा किधर है? पापा तो इधर है, मम्मा किधर है? ओह छोटी सी मम्मा है, ये प्यारी सी छोटी सी मम्मा है। हाँ इधर क्यों बैठे है? अंदर आजा, जल्दी है, चला आजा आजा मेरी जन्नू, आजा स्वीटू, मेरी स्वीटू, मेरी स्वीटू, आजा जल्दी है। चलो शाबाश, अपनी डोरी पास बैठ जा, अपनी बेबी पास बैठ जा। पिलो के ऊपर ही बैठना होता है तुमने, हैं? पिलो के ऊपर ही बैठना है। चल बैठ जा, चल बेबा आजा। पैंथर, पैंथू, आजा बेबी, अंदर आजा, चल आजा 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 आजा, मैं दरवाजा बंद करने लगी हूँ। हटो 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 हटो, चलो। अच्छा पैंथर को पता है कि मामा ने बंद करना है, बड़ा स्मार्ट है। चल नहीं आना तो ना, चल भाग जा फिर। नहीं आया? हाय, चलो जी, मर्जी है पैंथर की, क्या कह सकते हैं। डरा तेरा पापा बहुत गंदा वाला है। तो जी जनाब, बात करते हैं चैनल की। तो मैंने किस वजह से लिखा है, तो बहुत ज़्यादा जो है ना, मैं आप लोगों के साथ जो है ना कह लें कि मेरा दिल दुख है सच में, कि 2 साल इतनी ज़्यादा मेहनत की, मतलब वो हिसाब ना, आप किसी कंपनी में काम करें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, कि घर का चूल्हा पानी भी ना चले, और मतलब आप लोग इतनी ज़्यादा स्ट्रगल करें, और उसके बाद रिजल्ट जो है ना वो ज़ीरो। तो क्योंकि जब मैंने कैट्स रखी थी तो मुझे ज़ीरो नॉलेज थी, तो कैट्स के बारे में नॉलेज रखते रखते ना मैंने सोचा क्यों ना चैनल ही बना लिया जाए, कि उधर जो है ना डेली बेसिस पे वीडियोस बनाया करूँगी, इनके व्लॉग्स लगाऊंगी, और साथ जो जो इनके साथ होता है डेली बेसिस पे, इनके जो ट्रीटमेंट, इनकी सर्जरियाँ, इनकी मतलब जो डिवॉर्मिंग होती है, या इनको फ्लू होता है, फीवर होता है, कफ होती है, बुखार होता है, वॉमिट होती हैं, लूज मोशन होते हैं, डायरिया होता है, तो हर चीज़ जो है ना एक्सप्लेन सा किया करूँगी। तो अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक का करोड़ों बार शुक्र है कि मेरी कैट्स इतनी ज़्यादा जो ना वो बीमार हुई नहीं है कभी, कि मुझे जो ना इनका ट्रीटमेंट दिखाना पड़े आप लोगों को। वॉमिट तो नॉर्मली जो ना हर इंसान भी कर रहा होता है, जानवर भी कर देते हैं, तो ये इसकी तो काफ़ी फिर वजूहत होती हैं, वो तो फिर अलग से जो ना वो मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं। लूज मोशन का भी अपना अपना हिसाब होता है, कि किस वजह से फूड पॉइजनिंग हो जाए, या मतलब कोई गलत चीज़ खा लें, या पेट ख़राब हो जाए, तो उसके भी काफ़ी सारे जो ना अलग अलग जो ना वो सिम्टम्स होती हैं, रेमडीज़ होती हैं। लेकिन ये है कि मुझे यही था कि चले, क्योंकि चैनल सेल करने का मकसद ही यही है कि फिर मैं कोई और चैनल बनाऊंगी तो उस पर अर्निंग करूंगी। तो ज़ाहिर बात है, जब तक कैट्स हैं तो इनके व्लॉग्स बनाने पड़ेंगे ना। तो कैट्स के साथ ये कि लिया तो मैंने बेसिकली यही था कि चले, आजकल ना कैट्स का कंटेंट बड़ा वायरल था, तो अल्लाह ताला ने मेरा दिल ही बस वैसे का बनाया हुआ है। तो पहले ही मैं बड़ी सेंसिटिव थी, तो उसके बाद जो ना फिर कैट्स के साथ अटैचमेंट हो गई, फिर वो बिज़नेस छोड़ के फिर वो समझ लें कि बच्चों वाला ही सीन हो गया। अब ये ना कोई बोले कि मतलब मैंने सच में जो ना कैट्स बिजनेस के लिए ली हैं। तो ऑलरेडी मेरा एक चैनल है था, तो वो काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह वायरल जा रहा था, तो बस ये कि मैंने फिर सोचा कि चले कैट्स को डेली बेसिस पे जो ना, क्योंकि सबको पता है कैट्स पे बहुत ख़र्चा होता है, बस समझ लें मैंने इसी लालच में जो ना वो चैनल बनाया था, और अवेयरनेस के लिए, या यही सोचा था कि इसके साथ एक और भी लालच जुड़ा हुआ था, कि मतलब मुझे यही था कि जब इनकी अर्निंग आया करेगी मैं इनके लिए टॉयज़ लिया करूँगी, असेसरीज़ लिया करूँगी, और जो इंडोर मतलब जो आउटडोर कैट्स हैं उनके लिए भी सोचा करूँगी, जो आउटडोर एनिमल्स हैं, स्ट्रे डॉग, स्ट्रे कैट्स, सबके लिए मतलब सोचा करूँगी ना। लेकिन बाय लक जो है ना बिल्कुल भी अभी इस पे अर्निंग ही नहीं हो रही। तो आप लोग तो भाई सपोर्ट करना पसंद ही नहीं करते, इवन कि कोई ये नहीं कहता कि चले मतलब हम आप ही को व्यूज़ दे दें। अल्लाह माफ़ करे, मुझे किसी का फ़ंड तो नहीं चाहिए ना, मुझे कोई मैं
पैसों की भूखी हूँ, तो यही एक हेल्प होती है ना कि चले आप मतलब डेली बेसिस पे वीडियोस वॉच कर दिया करें। तो इतना गंदा रिजल्ट आ रहा है, इतना स्किप कर करके वीडियो का हशर नशर कर देते हो आप लोग। और दी एंड आप लोगों ने क्वेश्चन जो है ना वो कमेंट में पूछना होता है कि आप लोगों को ये होता है कि वीडियो ना देखनी पड़े, तो इधर ही रिप्लाई मिल जाए। तो ये नहीं पता होता कि भी उसके पीछे एक इंसान का क्या मकसद है, क्या नीयत है उसकी, कि ये छोटी छोटी जो ना वो हेल्प्स होती हैं जिससे इंसान जो ना किसी मुकाम पे पहुंचता है और दूसरे एनिमल्स की भी जो ना वो केयर करता है। तो बस क्या कह सकती हूँ, या तो आप लोग मुझे मोटिवेट करें, सपोर्ट करें, या फिर एक बार ही डीमोटिवेट करें, कमेंट करें कि भाई जाओ जान छोड़ो। और ये कि फिर मैं कैट्स भी दे दूंगी, चैनल भी दे दूंगी, इंस्टाग्राम पे मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। और फिर मैं क्या ही बोलूँ। तो देखते हैं भी आप लोगों का कितना अच्छा रिस्पॉन्स आता है। बाकी रही बात कैट की, तो इस पे आप लोगों ने बिल्कुल भी सीरियस नहीं होना, ये मेरे बच्चे हैं। चैनल तो मैं दे दूँ लेकिन मैं अपने बच्चे तो किसी के साथ शेयर ना करूँ, ये बात आप लोग भूल के भी ना सोचिएगा। अब ज़ाहिर बात है जिन्होंने वीडियो स्किप करके देखी है उनको तो नहीं पता मैंने एंड में क्या बोला, तो बस उन्होंने यही बोलना है कि हाँ भी इसने कैट्स का बोला है कि सेल करनी है। तो बस मैंने यही चेक करना था कि आप लोग मेरी मतलब कितने की वीडियो जो है ना वो स्किप कर करके वॉच करते हो। तो प्लीज़ ढेर सारा सपोर्ट करें, वरना मैं तो बहुत ज़्यादा मायूस हो गई हूँ। तो मुझे नहीं लगता मैं आगे जो है ना चैनल कंटिन्यू कर पाऊँगी। शायद मेरी किस्मत में ही नहीं था, हालांकि कैट्स का कंटेंट है इसमें, मतलब बुरा अच्छा क्या होता है, पता नहीं लोगों की वीडियोस कैसे वायरल हो जाती हैं। मैंने तो मतलब बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की है कैट्स के साथ, घर बच्चे फैमिली, चैनल दो दो, तो स्टिचिंग, तो अपनी साथ सेहत का ख्याल रखना। हालांकि सर्दियों में अच्छे भले जो ना वो डाउन हो जाते हैं, लेकिन मेरी कैट्स भी माशाल्लाह आप लोग देख सकते हैं, मैंने इनका भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखा है। तो अल्लाह का लाख लाख करम है कि मेरी कैट्स को ना फ्लू हुआ है ना काफ हुई है। तो यही तो जनाब केयर होती है। तो आप लोगों को रिजल्ट सामने ही पता चल जाता है कि मेरी कैट्स माशाल्लाह कितना रिलैक्स होकर सोई होती हैं। इनके तो मज़े हैं माशाल्लाह। स्नो को मेरा पिलो पसंद है। तो चलें जी, क्या कह सकते हैं। कमेंट करके बताइएगा कि आपकी क्या जना राय है, ओपिनियन है, क्या करना चाहिए, किस तरह मज़ीद अच्छा काम करना चाहिए। अगर ये भी अच्छा नहीं है तो फिर भाई अल्लाह का हुक्म ही है। तो स्पेशली समझ लें कि मैं स्ट्रे कैट्स के लिए आप लोगों से जो ना हेल्प मांग रही हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ मुझे कोई फ़ंड नहीं चाहिए। बस आप लोग ढेर सारा सपोर्ट करें। इवन कि अगर आप लोग वीडियो देखने का टाइम नहीं है तो प्लीज़ स्किप ना करें। तो सदका जारिया समझ के मतलब देख लिया करें, लगा के छोड़ दिया करें। बेशक आप लोग उतनी देर ना मेरी चैनल की प्लेलिस्ट लगा के किचन में चले जाया करें, बाथरूम में जब शावर लेना होता है तब भी तो फ़ोन फ्री होता है ना। तो बस ये छोटी छोटी जना नेकियां होती हैं, करनी है तो सौ बिस्मिल्लाह। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, नहीं तो फिर क्या ही कह सकती हूँ। तो चले खैर, अपना फीडबैक लाजमी दीजिएगा, और भी लोगों के साथ शेयर करिएगा जिनके पास पेट्स हैं। तो बाकी ये कि मुझे नहीं लगता कि मैं मतलब इतना जो ना वो वीडियोस अच्छी नहीं बनाती। अपनी तरफ से तो यकीन करें बहुत ज़्यादा मेहनत करती हूँ। तो यही कंटेंट होता है, और मतलब क्या कंटेंट हो, मैं मतलब कैट्स को मारूं या कैट्स को नाली में गिरा के बाद में जी उसको बोलूं मैं रेस्क्यू कर रही हूँ, इस तरह की चीज़ें यकीन करें इतनी ज़्यादा वायरल होती हैं। लेकिन क्या जी पैसे के पीछे। तो मुझे समझ नहीं आती कि वो क्या मतलब कैमरा लेके गली में फिर रहे होते हैं, हर टाइम ऑन करके फिरते हैं कि कोई भी कैट कहीं से भी निकल सकती है। तो जिन्होंने ये कंटेंट बनाया ना उनको ये क्यों मिलता है, मुझे क्यों नहीं मतलब गली में पड़ी हुई या नालियों में पड़ी हुई बिल्लियाँ मिलती हैं और मैं उनको रेस्क्यू करूँ। हर बंदे का अपना अपना काम होता है, वो उनकी जॉब है, इसलिए तो उन्होंने हर टाइम जो है ना वो ग्लव्स वगैरह कैमरे शैमरे हर टाइम ऑन रखे होते हैं। जो कैरी बास्केट होती है वो भी हर टाइम उनके पास होती है। तो खुद ही सोचे मैं वॉक करने जाती हूँ, मैं क्यों नहीं लेके जाती, क्योंकि मेरा कंटेंट जो है ना वो इंडोर कैट्स का है, घर में जो कैट्स है मेरी, जो मेरे बच्चे हैं उनका कंटेंट है। बस ये फ़र्क आ जाता है। तो मैं मतलब इतनी इंटरेस्टिंग जो है ना वो चीज़ें कहाँ से लेकर आऊँ, मुझे तो भाई समझ नहीं आती। चले खैर, अब मैं काफ़ी थक गई हूँ, तब से खड़ी हुई हूँ। तो देख लें आप ही को, आप लोग कितना जो है ना वो मोटिवेट कर सकते हैं। हाँ, बाकी ज़िंदगी रही तो दिल किया तो इंशाल्लाह एक और वीडियो बना लेंगे, नहीं तो फ़िलहाल तो
के लिए ना जो आखिरी वीडियो ही समझे। तो मुझे नहीं लगता कि मैं मतलब, क्योंकि मज़ा ही नहीं आ रहा काम करने में, एक चीज़ का रिस्पॉन्स ही नहीं अच्छा आ रहा। क्योंकि जब इंसान डीमोटिवेट हो जाता है ना, तो फिर उसका काम करने का दिल ही नहीं करता ना। ऊपर से फिर ये कि कैट्स रेस्क्यू कर करके लोगों की इतनी ज़्यादा मैंने बातें सुनी कि ये हमारी वीडियो बनाती है, या ऐसे ऐसे मोहल्ले वालों से भी इतने पंगे हो गए मेरे। तो ये नहीं कि कैमरे के सामने मैं इस तरह करती हूँ, मैं समटाइम्स वॉक करने भी जाती हूँ, मैं बहुत सारे केस देख रही होती हूँ। इवन के एक दिन एक बच्चे थे, उन्होंने नहर से टर्टल को निकाला और उस पे मतलब होता है ना, बच्चे ईंट मार के चेक करते हैं कि इसका ऊपर वाला कवर टूटता है कि नहीं टूटता। इतना मतलब बाहर हालात ख़राब होते हैं। तो मैं फिर उनको मतलब जाते जाते डांट रही होती हूँ कि बुरी बात है बेटा, इस तरह नहीं करना। तो मैं भी हर टाइम कैमरा नहीं लेके फिरती, बहुत सारी ऐसी नेकियां जो मैं कैमरे के पीछे भी कर रही होती हूँ। क्योंकि एज अ लेडीज़ मैं एक तो मोबाइल कम लेके जाती हूँ कि कोई जना हादसा ना हो जाए, कोई मोबाइल ना खींच के भाग जाए। तो 100 मसले मसाइल होते हैं, और वैसे भी जानने वाले होते हैं, तो फिर मैं बाहर कैमरा पकड़ना मुझे अच्छा नहीं लगता। वो पता नहीं कौन लोग हैं जो टिकटॉक पे लाइव आके बैठ जाती हैं, उनके भी तो कोई मोहल्ले वाले होंगे ना, कोई नेबर्स होंगे, कोई रिलेटिव होंगे, तो इसके लिए तो भाई ज़मीर मारना पड़ता है। मेरा तो एक सीधा साधा साफ सुथरा कंटेंट था, तो वो भी नहीं आप लोगों को पसंद आया। आप लोग टिकटॉक लाइव ही देखें जाके फिर। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। पैंथर तो आज नहीं आएगा अंदर, उसको यही होता है कि मामा बंद ना कर दे, किचन में जाने से मना ना कर दे। चलो बाय बाय कर दे। सोए सो, मैडम तो सो गई है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। इतनी ज़्यादा लाइटिंग भी की है वीडियो के लिए, बड़े खर्चे हैं वीडियो के।